हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश से पुल बह गया। नदी खतरनाक स्थिति पर आ गई। ऐसे में एक बहादुर स्वास्थ्यकर्मी ने सुपर गर्ल की तरह जान की परवाह किए बिना नदी पार करके वैक्सीन पहुंचाई। उनके हौसले को सलाम। बारिश, बाढ़, खतरे कुछ भी इनके रिस्पॉन्सिबिलिटीज को रोक नहीं सका।